हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं पुलकित फ्रॉम रॉयल इराडो। हमारी शॉप करोल बाग में बेस्ड है और आज हम आपके पास लेके आए हैं रॉयल एनफील्ड के अलॉय व्हील्स जो कि रॉयल इराडो ब्रांड के हैं, जिसके अंदर हमारे पास सिंगल डिस्क और डबल डिस्क दोनों मॉडल अवेलेबल हैं। और हमारे अलॉय व्हील की खास बात यह है कि इनकी व्हील बेस की जो चौड़ाई है ये हमने थोड़ी ज्यादा कर दी है। रिम का व्हील बेस थोड़ा ज्यादा है, जिसके अंदर आपके एग्जिस्टिंग टायर्स जो गाड़ी के साथ आते हैं वो थोड़े से ब्रॉड दिखेंगे। ये है नॉर्मल व्हील बेस और ये है जो हमने एक्सटेंड करके व्हील बेस अपने अलॉय व्हील्स का बनाया है। ये अलॉय व्हील्स प्योर एल्यूमिनियम में बने हुए हैं और इसके अंदर किसी तरीके की कोई मिक्सिंग नहीं है और 100% रिपेयरेबल अलॉय व्हील्स है। क्वालिटी आप देख ही सकते हैं कि क्वालिटी कितनी फाइन और कितनी परफेक्ट फिनिशिंग के साथ ये अलॉय व्हील्स हमारे पास अवेलेबल हैं। ये आपको क्लासिक सिंगल डिस्क और क्लासिक डबल डिस्क दोनों मॉडल के लिए मिल जाएंगे। ये डिजाइन और भी डिजाइन हम आपके पास आगे लेके आएंगे बहुत जल्द और आपको अपडेट करते रहेंगे। प्लीज हमारी वीडियो के साथ, अगली वीडियो के साथ बने रहें।